الله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم للذين استجابوا لربهم الحسنى والذين لم يستجيبوا له لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به أولئك لهم سوء الحساب ومأواهم جهنم وبئس المهاد. سورة الرعد. اس کی 16 آیتیں گزر چکی ہیں. آج اس آیت نمبر 17 ہے. اس 17ویں والی آیت تک ایک مضمون کی تکمیل ہے، لیکن اسی مضمون کا سلسلہ مزید ایک دوسرے پہلو کے ساتھ. اس آیت نمبر 1 سے آیت نمبر 16 تک توحید باری تعالیٰ سے متعلق، توحید سے متعلق، اللہ تعالیٰ کی قدرت کو ظاہر کرنے والی چیزیں، جو اس کائنات کے اندر ہر چیز اللہ تعالیٰ کی قدرت کا نمونہ ہے. قدرت کا وہ شاہکار ہے، مخلوقات میں کوئی کسی کے اندر نہ طاقت ہے، نہ دم ہے، نہ دعویٰ کر سکتا، اگر کرتا ہے تو جھوٹا ہے. خاص طور پر یہ آیت نمبر 15 اور 16 کے اندر جو آیت سجدہ کے بعد سنوالی تھی، جس کے اندر اللہ تعالیٰ نے اپنی ربوبیت کا اظہار ایک خاص پہلو کے ساتھ فرمایا تھا، اس پہلو کے بعد اس توحید حقیقت تربیت باری تعالیٰ، رب کہو، رب کا کام تربیت، رب کا کام تربیت کرنا. تخلیق کے اعتبار سے، کائنات وجود میں لانے کے اعتبار سے اللہ تعالیٰ ہی ہیں. اس کے بارے میں کم و بیش کسی کے پاس اختلاف نہیں، ہر قوم اللہ تعالیٰ کا اقرار رکھتی ہے، اس کو مانتی ہے. قرآن میں تفصیل کے ساتھ کئی جگہ اس کے ثبوت بھی پیش فرمائے، کئی چیزیں ذکر فرماتے چلے. لَيَقُولُنَّ اللہ، اس کے جواب میں ان سے ایک ہی جواب ملے گا، اللہ ہی کہیں گے. اس اعتبار سے، لیکن اللہ تعالیٰ کا کائنات کے ہر چیز کے ساتھ جو تعلق ہے، ان تمام چیزوں میں صرف پیدا کر کر چھوڑ نہیں دیا. الرحمن علی العرش استوا میں یہی مفہوم ہے، ساری کائنات کو پیدا کر کر بنا کر چھوڑ نہیں دیا. ہر چیز کی نگرانی ہے، ہر چیز کو چلاتے ہیں، باقی رکھتے ہیں، رد و بدل کرتے ہیں، تغیر و تبدیل کرتے ہیں. سب سمجھانے کے بعد آخر میں یہ سمجھا دیا گیا، یہ کلام پاک تمہارے لیے بالکل ایسا ہے، اس میں ایک سے زائد مثالیں پیش کی گئیں. ایک پانی کی مثال دی گئی، ایک آگ والا معاملے کی مثال دی گئی. پانی کا وہ مسئلہ، پانی برسانے والی ذات بھی اللہ تعالیٰ کی، یہ پانی کو برسانے کے بعد پانی کے دو کام ہوتے ہیں. بس اسی طریقے سے اس کلام پاک کے بھی دو کام ہوتے ہیں. پانی کے دو کام ہیں کہ پانی برسانے کے بعد، چلو عام انسان کی زبان میں پانی برسنے کے بعد، انسان کے مشاہدے میں ہے، انسان دیکھتا ہے، انسان جانتا ہے، لیکن غور و فکر نہیں کرتا. غور و فکر کرنے کے بعد ایک عام چیز کا ذکر فرما کر ایک خاص چیز کی طرف توجہ دلائی گئی. جب پانی برستا ہے تو اس کا گزر، پانی وادیوں میں برستا ہے، نہروں پر، ندیوں پر، نالوں پر، تالابوں پر،
घुटनों पर। ये खास पहलू है, आम पहलू शहर के हर हिस्से में हर हदूद में फरसता है। जहाँ जितनी मकदार पानी टिक जाता है, टिकने के बाद जायद पानी बहकर निकलता है, बहकर निकलने वाला पानी ज़मीन के ऊपर, चाहे वो ज़मीन खरिये की हो, जंगल की हो, शहरियों की हो, शहर की हो, गलियों की हो, वहाँ के तमाम किस्म के कूड़ा करकट को, गंदगियों को, कचरे को, सूखे पत्तों को, जो नाकारा चीज़ें हैं, जो इंसान के काम के नहीं है इसलिए समझता है इंसान, जो फैली हुई है, ये तमाम की तमाम वो बहता हुआ पानी उसको लेकर निकलता है। उसको जिक्र फरमाया कि बाह तमल सैल उदर राबिया। तो इसी तरह अल्लाह ताला ने इंसान के सीने के अंदर एक दिल को रखा है, उसके अंदर इंसान नाफरमानी और गुनाह और गलत मानी और मतालिब को रखते हुए उसमें गंदगियां भर रखा है, वो जिससे कूड़ा करकट को पानी साफ कर देता है, ज़रूरत का सही पानी टिक जाता है। ये टिकी हुई चीज़ समझो वही हक है, जो जा रही है बह रही है समझो वो बातिल है। इसी तरीके से गंदगी भी एक चीज़ वो चीज़ है जो इंसान के सीने में मुख्तलिफ़ किस्म की शिर की बद एतक़ादें की वगैरह वगैरह गुनाहों की सब, ये कलाम पाक का मुकाम है, तो सारी गंदियों को उनको हटा देता है, साफ कर कर वो दिल को मुनव्वर कर देता है और खालिस हक वाली चीज़ को दिल में बाकी रखता है। इसी तरह आग को जिक्र फरमाया, आग को ले लो, इंसान सोना चांदी तांबा पीतल सारे धातुओं को के जरिए से उसके अंदर जलाता है, जलाकर उसके अंदर गलत और फासिद मादे को हटा कर खालिस ठोस चीज़ निकाल कर मुख्तलिफ चीज़ों में तब्दील करता है इंसान, हथियार से लेकर हर ज़रूरत की चीज़ को। जो बेकार चीज़ थी जो निकल गई, काम की जो चीज़ थी टिक गई, ये तो दो मिसालें दे दी गई। आम जिंदगी के अंदर मिसालों में भी लीमू को ले लो, छोड़ दिया जो काम की चीज़ ही रख लिया, जिसको आप छिलका समझे काम का नहीं समझे फेंक दिए, जो फेंक दिए वो क्या है वो बात ले, जो रख लिए क्या है बस हक है। तो इस इंसान के सीने में जो मौजूद दिल है वो भी बातिल को निकालती है, बात में तमाम किस्म की मुस्ताखी शिर्क से ताल्लुक़ होने वाली चीज़ें गुनाह वगैरह जो अल्लाह अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए से वजाहत कर दी गई, वो तमाम के तमाम चीज़ों को ख़त्म करना। तो उसका नतीजा आज की आयत में इख्तिताम है इस मफ़हूम का कि लिल्लज़ीन इस्तजाबू लिरब्बिहिम अल-हुस्ना, पढ़ेंगे लिरब्बिहिम अल-हुस्ना या अलग अलग पढ़ना, जुमले के दो टुकड़े हैं, जुमले का इब्तदाई हिस्सा और उसका मफ़हूम। लिल्लज़ीना उन तमाम हज़रात के लिए, उन तमाम लोगों के लिए, इंसानों के लिए जवाब से इस्तजाब, इसी से मुस्तजाब दावा, इस्तजाबू लिरब्बिहिम जो कबूल कर लेते हैं मान लेते हैं, जो कबूल कर लेते हैं मान लेते हैं अपने रब की, यानी रुबूबियत को मानो, रब्बुल आलमीन की हकीकत पर ईमान रखो, यकीन रखो, जो अपने रब की इताअत करते हैं, अपने रब के सारे अहकाम को, उनके बताए हुए तौर तरीक़ों को, तरीक़े ज़िंदगी को उसी तरीक़े के ऊपर अपने आप को ढाल कर जहन को साफ करते हैं, इताअत और फरमाबरदारी में लगते हैं, तो उनके लिए हुस्ना हसन से अहसन, अहसन से हुसन, ये अरबी के अल्फाज की रूटीन है। हसन से अहसन ये डिग्री बन जाता है अहसन, हुसना अहसन का मोनस डिग्री में बन जाता है। सबसे अच्छी और खूबसूरत चीज़ है वो क्या चीज़ है, सवाब। सवाब का बदला क्या चीज़ है, जन्नत,
लिहाजा हुस्ना का तर्जुमा जन्नत ही है। ये भी समझते हैं आप तो वो भी सही है, उसके बगैर जन्नत में नहीं। इताअत व फरमा बरदार सही एतिकाद यकीन के साथ, गुनाह और गलत से तौबा हो जाना, शिर्क वाली चीज़ की मिलावट नहीं होना, शिर्क से पाक हो गया जो इंसान, और जिस इंसान का दिल, जिस इंसान की फिक्र, जिस इंसान के अमल या थे, तौबा के ज़रिए से, इस्तग़फार के ज़रिए से फिर पलट गया, फिर बाकी रह गया, तो उनके लिए हुस्न दूसरी चीज़, हुस्न अल्लाह की सिफत, उसकी ज़ात के साथ ताल्लुक़ है, ज़ात के साथ ताल्लुक़ है, वो किसी और के ज़रिए से लिया ली हुई चीज़ नहीं है। हुस्न जन्नत सबसे वो हुस्न वाला मुकाम है, उससे मुतल्लक बीसों रिवायतें अहादीस की वजाहत है। जन्नत में जब भी फरमाया अल्लाह ताला ने आखिरत में अल्लाह ताला का दीदार होगा तो कहाँ होगा, जन्नत में। ये नहीं समझना अल्लाह ताला को जगह की ज़रूरत नहीं है, किसी जगह में मरकूज होकर होने की ज़रूरत नहीं है, सारी कायनात अल्लाह ताला की आयना मतुअल फसम्मा वजल्ला, जहाँ जिस जानब तुम चेहरा मोड़ दो इरादा कर कर तो सब अल्लाह ताला ही है। अल्लाह ताला हर तरफ हर जानब है, लेकिन फिर भी नमाज के वक़्त पर, इबादतों के वक़्त पर खाने काबा की तरफ रुख करना, अल्लाह ताला जहर से बात है, तो अल्लाह तबारक तआला जन्नत के अंदर बैठे हुए ऐसा नहीं नऊज़ुबिल्लाह, लेकिन उस मकाम पर वो सलाहियत बंदों के अंदर आई, अल्लाह ताला का दीदार जन्नत में करवाया जाएगा। तो लिहाजा जन्नत में नेमतों में सबसे बड़ी अच्छी और नेमत जो है वो दीदार रब है, तो तमाम तौहीद के बताए जाने वाली चीज़ों के बाद बताए हुए तरीक़े पर आप इताअत और फरमाबरदारी में लग जाते हैं, तो तमाम बंदों के लिए अल हुस्ना अल्लाह ताला की जो हुस्ना है, जो जन्नत है, इताअत और सवाब के अजर दिए जाने लिए जाने का मकाम है, वो चीज़ इनके हक़ में आकर रहेगी। वजह इंसान को ईमान के साथ जुड़कर ईमान के आमाल कर पर कायम बाकी रहने वाले को अल हुस्ना करार दिया। सूरह गाशिया में भी थे, सूरह कुल्लैली ज़ायफ़शा के अंदर भी हुई अल हुस्ना, कई जगह हुई अल हुस्ना। अब उसी का बदल, इतना कहने के बाद बात काफ़ी थी, सिर्फ इनको है, इसके साथ जो है सबको नहीं है, लेकिन ताकीद जा करना मकसद होता है उसके दूसरे मफहूम को बयान करते हैं। कई जगह मिलेगा एक ही चीज़ जिक्र कर देंगे, जब वहाँ जिक्र कर कर जब दूसरी चीज़ जिक्र नहीं करेंगे यानी उसके अपोजिट उसकी जिद, तो वहाँ खुद ब खुद तर्जुमे में आएगा, तफसीर में आएगा, समझ में भी आएगा। दो सामने बैठे हुए आप एक यहाँ से चले जाइए, दूसरे कहने की ज़रूरत नहीं, वो बैठा रहेगा, लेकिन चले जाने का हुक्म सिर्फ एक को है, दूसरे को नहीं। लेकिन कभी ताकीद करना है नहीं, आप बैठे रहिए या आप भी चले जाइए, बस इसी तरह से यहाँ पर है। तो वल्लज़ीन लम यस्तजीबू लहू लिल्लाहि तआला लिल्लाहि व रसूलिही, अब वो तमाम लोग जो उस अल्लाह ताला की इताअत और फरमाबरदारी नहीं करते, उसके आखिर कबूल नहीं करते, पारे दो में सूरह बकरा के अंदर उद्वनी अस्तजीब लकुम, उद्वनी अस्तजीब लकुम फस्तजीबू लकुम, तुम मुझको पुकारो मुझसे दुआ करो मैं कबूल करता हूँ, लेकिन शर्त है कि इस सजीव लो, अल्लाह के बताए तरीक़े को कबूल कर लो, मान लो, इताअत व फरमाबरदारी में लग जाओ। इसीलिए तौबा इस्तग़फ़ार के बाद दुआ कीजिए, अपने लिए तलब कीजिए,
तो जो लोग कबूल नहीं करते, नाफरमानी करते हैं, कुफ्र आ गया, शिर्क आ गया, बदअकीदगी आ गई, ईमान का दावा कर कर ईमान के तकाजों की तकमील न करने वाले भी एक तरीके से इसमें दाखिल होते हैं, तौबा के बाद उन्हें माफ़ी होती है। तो इन लोगों के लिए इतना कठिन सख्त मकाम का सामना करना होगा। लौ आम तौर पर लौ का चीज़ है अरबी में इस्तेमाल, एक महान चीज़ है। जैसे इंतहाई कौशल बुढ़ाए गए, काश मेरी जवानी लौट आई, जो नहीं होने वाला। लौ का नफी हिमा आली हतुल्ला, कायनात के बनाने वाले एक से दो अगर होते तो एक निज़ाम के ऊपर बाकी रहने वाली कैफियत नहीं पाते तुम। अगर दो होते तो ज़रूर कभी तो ये कहेगा कि मेरी भी तो चले, आप ही अपने चलाते हैं। पूरी कायनात के निज़ाम खंडर मंडल हो जाता, बिगड़ जाता, बर्बाद हो जाता। लाओ इसलिए बोलने की ज़रूरत है, अरबी पढ़ने वाला, अरबी के मफ़हूम को जानने वाला जान जाता है। उर्दू में तर्जुमे लौ का तर्जुमा भी अगर करते हैं, इनका तर्जुमा भी अगर करते हैं। उर्दू तर्जुमे में अरबी के कई अल्फाज का अगर अगर अगर, तो फ़र्क कैसा है? तो लौ अन्ना लहूँ लौ बिल फर्ज, इसे ऐसा कर किया जा सकता है? ये तो हो नहीं सकता, ऐसा होने वाला है भी नहीं। लेकिन समझ लो अगर ऐसा हो, पर होने वाला नहीं। ये नाफरमान बंदे तौहीद के रास्ते से हटे हुए, गुनाहों पर कायम बाकी रहकर जायज दुरुस्त समझने वाले, कुफ्र शिर्क को इख्तियार करने वाले, वलौ बिल्फर्ज अगर इनके पास होता, उनके पास अगर हो, होने वाला नहीं। अगर हो सारी की सारी ज़मीन में चप्पे चप्पे में एक एक चीज, जो भी चीज़ें ज़मीन के ऊपर हर चीज़ की एक क़दर है, एक कीमत है, सारी क़दर क़ीमत वाली चीज़ों को जमा कर लें, दुनिया में रह के नहीं कर ले सकता इंसान सब कुछ। सारी की सारी ज़मीन कायनात के ऊपर मौजूदा चीज़ सिर्फ एक ही शख्स के अख्तियार में हो, यहाँ पर हो नहीं सकता। अगर वहाँ पर अगर वो लौ बिल्फर्ज हो जाए और उसके बराबर और एक दुनिया को मान लो, उतनी भी सारी पूंजी वगैरह हो जाए उसके साथ मौजूद हो, जो कि होने वाली नहीं है, वो अल्लाह ताला के गज़ब से बचने के लिए, अजाब से बचने के लिए, दोज़ख़ में दाखिल होने से बचने के लिए अगर ये फिदिया देने की कोशिश करे, हदिया देने की कोशिश करे, वो तो है नहीं, वो तो है नहीं, ही तो कबूल होने वाला नहीं। बल्कि क्या होगा इनके साथ, बुलाई कल हम होगा तो सूर हिसाब बड़ा बुरा हिसाब होगा। कुरान में जही जगह मसात है, अम्मा मनूतिया किताब बहू भी अमीनी बसों पर यू हा सब हिसाब में सी अम्मा मनूतिया किताब हो रहा ज़ाहरी बसों पर यू सुखर, इस मफहूम में कह देंगे कुरान के अंदर, जिसका नाम है अमल सीधे हाथ में मिल गया समझे कि उसका हिसाब आसान होने वाला है, और हिसाब तो होने वाला है मगर आसान हो, आसान हो मतलब बराए नाम होगा, बराए नाम का मतलब वजात फरमाए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, हिसाब के लिए हाजिर तो होना पड़ेगा, आना तो पड़ेगा, आना तो पड़ेगा। तो इनके लिए मगर इनका हिसाब, ये जब आएगा तो इसका हिसाब बड़ा बुरा होगा, यानी बड़ा सख्त। अजी शरीफ में कि जिसके एक एक चीज़ का हिसाब ले लिया जाए, समझो कि वह हल्ला को बर्बाद हो गया। लिहाजा इनका हिसाब सख्त लिया जाएगा। अब दूसरों का हिसाब सख्त नहीं होगा, क्या नहीं हिसाब होगा, हिसाब की हाजिरी होगी, हिसाब बराए नाम होगा। बल्कि एक बात और यूँ फरमाया, उसका नाम अमल लेकर इस तरह लेंगे, इस तरह रख देंगे, इजाज़त दे देंगे, तुम चले जाओ, हम अपना फजल व करम तुम पर करते हैं। वाह जहन्नम ऐसों के लिए इनका ठिकाना जो हमेशा करेगा, अब बदलने वाला नहीं।
दुनिया में बदलते रहते हैं। जहन्नम होगा, दोज़ख होगा। यहाँ तक बात इनका अंजाम जिक्र करती है। अब एक हकीकत बताकर बंदों को तवज्जो दिलाते हैं, तेरे बर्दाश्त के बाद दुनिया की छोटी तकलीफ को बर्दाश्त करो। सुई और कांटा जब चुप जाता है तो बर्दाश्त नहीं कर सकता। दांत में कोई चीज सब चुप जाती, फंस जाती है तो बर्दाश्त नहीं कर सकता, बेचैन होता है। कान जब खाने लगता है, हम आमतौर पर कान खुजारा कहते हैं, ये सही इस्तेमाल है, कान खाना बोलते हैं अरबी के अंदर, तो ऐसे बोलते हैं ताकुलू उज़्रू। जब कान खाने लगता है तो इंसान बेचैन हो जाता है, तकलीफ होती है, बढ़ जाती है, तड़पने लगता है, कुछ देर के लिए पेशाब रुक जाता है, तकाज़ा बढ़ जाता है, पार होता नहीं, तड़पने लगता है। तो अल्लाह के बीच सब मिहार है, अल्लाह के बंदो महत हर बिछी बिछोना ठिकाना उठने बैठने का मुकाम, उठने बैठने का मुकाम, तो मिहाद इसका ठिकाना, इसकी रिहाइश का मुकाम बहुत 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 बुरा है। बहुत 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 बुराई के माना में जिक्र करना है तो दो लफ्ज अरबी के अंदर एक बीसा एक निर्मा इन तुम सदकाती फ़निमा हिया व इन तुखा सदका खैरात को चाहे तुम खुल्लम खुल्ला कोई देख रहा हो करो, बहुत अच्छी बात है, खुफिया तौर पर करो ये भी अच्छी बात है। निमा बहुत अच्छी चीज़ है कहना तो निमा नाम नहीं, इसी नामा नाम को पढ़ेंगे निमा, उनको जेर इनको जम इनको जबर निमा निमत, पूरी रूटिंग नहीं होती उसकी, सिर्फ गोवर्ड इसी तरह बीसा बीसा उसका अपोजिट। यहाँ के खराका बहुत बहुत बुरी, बहुत बहुत बुरी है। फ़ौरन में कई जगह बर्बाद, कैसी बुरी हुई, वहाँ का खाना कैसा होगा, वहाँ का रहना कैसा होगा, अजाब आग का होगा, अजाब गर्म पानी का होगा, अजाब फला चीज़ का होगा, फला फला कस्म का होगा, फला जहरीले काटने वाले जानवरों के जरिए से गजा इंतहा बदतर होगा, लेकिन मजबूर होगा, मजबूर होकर खाएगा तो वही चीज़ें आंखड़े में जाते टुकड़े टुकड़े हो जाएंगे। जब जब एक चीज़ बेकार हो जाए जिसकी बदन की आनंद फानन फिर दोबारा पलट कर आ जाएगा। कुदरत में कायनात में कई चीज़ें ऐसी फौरन आती है, कैसी किसी सांप को रखकर छोड़िए, उसके ऊपर गौर कीजिए, उसके लिए सामने कोई चीज़ रखिए कि वो डंक मारे, मारने के साथ उसका दांत तो उसमें छुप भी जाता है, क्योंकि दांत जाने के बाद सेकंड की बात नहीं होती, सेकंड दो सेकंड की, उसके पीछे से उसको दांत जर बोल के निकल के आता है, पूरी अपनी लंबाई के साइज में आ जाता है। तो एक जाने के बाद फौरी दूसरा आया कैसे, आया चलो आपके हमारे खेमे स्टार्ट, इस जिंदगी में कितनी बार काटेगा तो कितने बार कितने दांत रखे हुए रहना, चलो एक सांप को लेकर पकड़ के काट के देखो दांतों का कोई खजाना रखा हुआ क्या, कुछ भी तो नहीं। फिर कुदरत ने कैसे पैदा कर दिया, तो खुदा ने कहा कि कुल्लमा नज़िज़ जुलूद हूँ बदलना हूँ जुलूदन गैरा, जब जब ये नाकारा हो जाएगी और हम ये करते हैं, ये अल्लाह ताला की हुक्म मशीयत है। वो भी सलमियात यादव बहुत बहुत ठिकाना अल्लाह के बंदो, ये खौफ खाओ अल्लाह की सख्त पकड़ और गिरफ्त से। यहाँ तक एक मजमून ख़त्म होता है, फिर अब दूसरे मफहूम के साथ इताअत और फरमाबरदारी करने वाले लोगों की वजाहत के साथ, ना करने वालों की वजाहत के साथ अगले आयतों से मज़ामीन की वजाहत है।